एक जंगल में एक चिड़िया रहती थी। एक दिन उसे कुछ बाजार से सब्जियां लेना था। लाओ, आज तो बाजार में शाकभाजी लेने के लिए जाऊँ से, पर मैं अकेली कैसे जाऊँ? पहले मुन्नी को ले जाती हूँ साथ में। सब्जियां लेने के लिए बाजार चल देती है और अपने दोस्त के पास। और मैं अकेली हूँ। शाकभाजी लेवा बाजार में जाऊँ से आऊँ से तारे। मारे तो कहीं लागू नहीं, શું કામ આવું? હાલ ને હવે હું એકલી જાઉં છું. બંને જણા હશું તો સારું રહેશે. વાતચીત કરતા જશું. સારું ત્યારે હાલ. કેમ આલે છે શાકભાજી? દરેકનો ભાવ 20 રૂપિયા કિલો. સારું. બેગન, આલू, हरी मिर्ची सब 1 किलो कर दे. ठीक से मैं तोड़ देता हूँ. हमारे चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, शेयर